hello everyone, how are you all? I hope you are doing absolutely fine. Let's start today's video guys. Right now I am here at Kawasaki West Delhi नारायण शोरूम. एक्चुअली कल क्या हुआ था, ये है मेरा दोस्त हर्ष. बाइक के चैनल की लिंक है डिस्क्रिप्शन में, सब्सक्राइब कर लेना. सो कल हम लोग बैठे थे हर्ष के घर पे और बात चल रही थी एक 400 सेगमेंट की बाइक के लिए. सो मैं इसको सजेस्ट कर रहा था क्यों ना निंजा 300 ले ली जाए, या वर्सेस 300 या फिर निंजा 400. सो देखते हैं अंदर कौन सी बाइक की टेस्ट ड्राइव लेते हैं, कौन सी बाइक पसंद आती है. एंजॉय करो शॉर्ट्स. आई होप आपको शॉर्ट्स अच्छे लगे. कमेंट डाउन बिलो कैसे लगे शॉर्ट्स. भाई के लिए बाइक देखने आया हूँ क्योंकि अभी आपको बताया हमने जितना पता किया तो वर्सेस नहीं, कावासाकी निंजा 400 अवेलेबल है इनके पास, कभी भी मिल सकती है. कावासाकी निंजा 300 नहीं है जो हम मेन देखने आए थे. वर्सेस 300 नहीं है. वर्सेस 300 वो लोग प्रेफर नहीं कर रहे हैं क्योंकि कुछ खास बाइक नहीं है. कह रहे हैं आपके पास अपाचे 200 ऑलरेडी है, सो उसकी कोई ज़रूरत नहीं लेने की, अंडर पावर लगेगी. सेम हिमालयन 400 की तरह जो रॉयल एनफील्ड की है. और आगे बात करते हैं निंजा 650 के बारे में. निंजा 650 थम्स अप फॉर दैट. और सबसे बड़ी बीस्ट H2 SX. क्या बाइक है यार, क्या बाइक है. मीन्स फर्स्ट टाइम H2 SX देख रहा हूँ. H2 देखी है बट H2 SX फर्स्ट टाइम देख रहा हूँ. मुझे लगा कुछ अलग होगी, बहुत ज़्यादा हल्की होगी, बट ये तो H2 का भी बाप बना दिया. सो देखते हैं लोग किस बाइक की टेस्ट ड्राइव देते हैं. मे बी निंजा 650 हो या निंजा 400 हो या वर्सेस 650 हो, क्योंकि वर्सेस 650 की अभी GS माजी ने टेस्ट ड्राइव ली थी. सो देखते हैं जो बाइक भी अवेलेबल है उसकी टेस्ट ड्राइव लेते हैं और मिलते हैं आपसे सीधा बाइक. So करते हैं वीडियो स्टार्ट. राइट नाउ आई एम हियर एट निंजा 650. लेट्स स्टार्ट इट.
अंदर कोई भैया आएंगे, बात करते हैं इस बाइक के बारे में यार। 650 लाइक आई लव द पावर। 390 से ज़्यादा पावर लगी मेरे को इस बाइक में। अबाउट द एग्जॉस्ट सुपर सुपर हॉट। अभी जब हॉट सेल्फ जब लेगा तो पता लगेगा उसको भी कि कैसी बाइक है ये। दिल आ गया बाइक यार, दिल छू गई। चलिए फिर चलते हैं अंदर, आपसे बात करते हैं। A few moments later. हाँ तो भाई वीडियो कैसी लगी? वो सॉरी, वीडियो की बात कर रहे हैं हम। वीडियो तो आप लोग बताओ कैसी लगी, बाइक कैसी लगी? बाइक के लिए तो शब्द ही नहीं है यार, मतलब क्या बताऊँ अब। जहर थी जहर। पसीने आ गए हेलमेट में, काफ़ी थकान हो गई है, बट जो इन्जॉयमेंट हुई है, जो मज़ा आया है ना, जो मज़ा आया है। तो फर्स्ट गियर पे कितनी गई? 80 प्लस। 80 प्लस। सेकेंड गियर पे मैं ले गया उसको 100 प्लस। उसके ओवर नहीं लेगा क्योंकि मेरी अपाचे यार मैक्स टू मैक्स 151 गई है जो मैं ले गया हूँ। बट ये बाइक सेकंड गियर पे 100 प्लस चली गई, तो थर्ड गियर पे तो भाई 160-170 पहुँच जाएगी। सो आई एम एंडिंग दिस वीडियो राइट हियर राइट नाउ। वियर अ हेलमेट, वियर अ राइडिंग गियर्स। डोंट फॉरगेट टू लाइक, सब्सक्राइब एंड शेयर। वीडियो आपको बहुत अच्छी लगी मुझे पता है, तो लाइक कर देना जरूर, कमेंट डाउन। थैंक यू फॉर वॉचिंग दिस वीडियो अगेन। वियर अ हेलमेट, बाय बाय।